आता मी तुम्हाला एका व्याख्यानाला घेऊन जाणार आहे कुठे अर्थात मुंबई मराठी ग्रंथसंग्रहालय दादरच्या सभागृहात हे व्याख्यान विशेष आहे बौद्ध गुरु भिक्खू यश महामेवना विहार श्रीलंका आणि जागतिक बौद्ध विचारवंत ऋषिकेश शरण दिल्ली यांचं धम्म प्रवचन आणि व्याख्यान होतं चला आपण सुद्धा या व्याख्यानाची अनुभूती घेऊया Good uh -huh. हा ऑगस्टला पाली रिसर्च इन्स्टिट्यूट मुंबई या भारताच्या प्राचीन पाली भाषेवर काम करणाऱ्या संस्थेमार्फत समाजात शांतता प्रस्थापित व्हावी या उद्देशाने हे व्याख्यान आयोजित करण्यात आलं या व्याख्यानाला श्रोत्यांची लक्षणीय उपस्थिती होती देवता

मुक्त हो दुखीदा से मुक्त हो सदा सुखी हो सभी दुखों से मुक्त हो महीना जो भी गुण आपको देख अच्छा लगता है आप सारा ना वो सब पालन करेंगे पूरे महीना हम वर्स वर्स, वर्स होते ही भिक्षु को चीवर दान कितना बड़ा गुण है।, मतलब है क्या है नाम दाल बनते संसार में इतना पूजा के संकल्प क्या हमें स्थान में

का अभी इतने, इतने कितना असंतर लोग तो कभी भी कुछ होता है तो सबसे पहले भगवान बुद्ध आधार लोग के मन में सोचिए अरे भगवान बुद्ध के मन में राग काम वास्तव नहीं कितना शांत उनका हुआ ऐसे सोचिए बहुत बड़ा मन पॉजिटिविटी आ आया अरे भगवान बुद्ध के मन में द्वेष नहीं था अभी हम द्वेष के कारण नींद नहीं आ रहा बहुत बेचैन नहीं आ रहा भगवान के मन में द्वेष नहीं था संसार में कुछ लोग तो होंगे जो आपकी शिक्षा से लाभान्वित होंगे क्योंकि वो दुनिया में इतने आसक्त नहीं होंगे और तब भगवान बुद्ध अपने प्रवचन के लिए वहां से विदा हुए उन्होंने सर्वप्रथम जानने की कोशिश की इस संसार में कौन ऐसा गुरु हो सकता है जिसके पास मैं जाकर के अपना ज्ञान दे सको, जो कुछ भी प्राप्त किया उसे सबसे पहले बांट सको। उन्हें इस इस तो फिर उन्होंने अपने धर्म को ही अपना गुरु मान लिया धर्म को ही अपना गुरु मान लिया आता घे एक छोटी सी विश्रांति कुछ ही जाऊ ना बगत रहा अपला महाराष्ट्र